यह है एक ताकतवर शिकारी। वह सारा दूध पी जाता है, लेकिन फिर भी उसका पेट नहीं भरता। गुस्से में आकर शिकारी बकरी को पकड़कर जमीन पर पटक देता है। बकरी डर के मारे तुरंत एक बीज बो देती है। फिर वह बीज पर खूब सारा पानी डालती है। देखते ही देखते बीज बड़ा होकर एक सेब का पेड़ बन जाता है। बकरी उस पेड़ से लाल लाल सेब तोड़कर ट्रॉली में भर देती है। शिकारी मजे से सेब का रस पीता है, लेकिन बेचारी बकरी रोने लगती है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।